हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे गले के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद जिंजर कैंडी। इसके लिए हम अदरक को गैस पे भून लेंगे, फिर उसको अच्छे से पील करके साफ़ पानी से वॉश कर लेंगे। उसके बाद हम इसको मिक्सी में डालकर अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। फिर इसको हम एक कढ़ाई में ड्राई रोस्ट करेंगे अच्छे से। जब ये भून जाएगी, इसका कच्चापन ख़त्म हो जाएगा, तब हम इसमें गुड़ ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसमें काला नमक, भुना जीरा और काली मिर्च आधा आधा चम्मच ऐड करके इसकी गोल गोल गोली बना लेंगे। इस तरह से हमारी जिंजर कैंडी